हाय फ्रेंड्स। और हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम लोग गेमिंग पीसी असेंबल करने जा रहे हैं, जो कि हमारे कस्टमर आए हुए हैं। और ये आपका पीसी में जो है आपका राइजन 5 प्रोसेसर है, जो कि आपका 5600G है। ये प्रोसेसर मॉडल है 5600G। गीगाबाइट का मदरबोर्ड है B450। ये आपका एंटी एक्सपोर्ट का आरजीबी बैकलिट के साथ है कीबोर्ड और माउस। एंटी एक्सपोर्ट का आपका 500 वाट का एसएमपीएस गैलेक्सी, जो कि ये आपका कैबिनेट है। और ये शौक से बहुत सारे परचेस किए हैं। ये माउस पैड जो है ये आरजीबी वाला है, जो कि ये पूरे माउस पैड पे ये आपका लाइनिंग आरजीबी जलता है। ये भी हम लोग आपको दिखाएंगे। और चलते हैं हम लोग अपने कस्टमर की ओर। कहाँ से सर आए हैं? हाय सर, कहाँ से आप लोग आए हैं? महेंद्र से आए हैं। ये हमारे दुकान का प्राइस वगैरह आपको कैसा लगा सर? अच्छा लगा। और सेल्समैन का डील करने का तरीका, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग आपसे जो हमारा सेल्समैन करे, कोई ऐसा चीज? कुछ नहीं। और अगर हमारे दुकान को 5 रेटिंग दिया जाए तो 5 रेटिंग में से आप कितने रेटिंग देना चाहेंगे? 5/5। 5 में 5। एक्चुअली ये वीडियो बनाने का सर रीजन ये है कि हम लोग यूट्यूबर हैं और हम लोग यूट्यूब पे ये सारा चीज डालते भी हैं। और अपने आप सर कैसे यहाँ पे आए? किसी से मतलब जान पहचान था या मतलब घूमते फिरते आप आए? घूमते फिरते हैं। और हमारे दुकान का प्राइस अदर शॉप से कैसा आपको लगा? कम ही लगा। कम ही लगा ना। और हम लोग चलते हैं सिस्टम को असेंबल करने, और असेंबल की ओर चलते हैं हम लोग। और चले।
और फाइनली गाइस हमारा ये गेमिंग सिस्टम तैयार। ये आप देख रहे हैं RGB कीबोर्ड माउस है, RGB माउस है, RGB माउस पैड के साथ फुल HD IPS पैनल है LG कंपनी का, जो कि आपका LG मॉनिटर पे भी 3 साल वारंटी है। अब फुल्ली RGB बैकलाइट के साथ कैबिनेट गैलेक्सी का। और जो भी हमारे चैनल पे न्यू है लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, हाँ घंटा बजाना ना भूलें। टन